एक ठंडी बर्फीली रात थी। हर कोई अपने घरों में आग के पास आराम कर रहा था, लेकिन एक छोटी बिल्ली बर्फ में अकेले ठंडी सड़क पर घूम रही थी। वो बहुत भूखी और कांपती हुई थी। तभी उसने एक दरवाजे के पास से रोने की आवाज़ सुनी। एक छोटा बच्चा बाहर गिरा पड़ा था। घर का दरवाज़ा बंद हो गया था और उसके मम्मी पापा सो रहे थे। बिल्ली तुरंत दौड़ी। उसने बच्चे के ऊपर अपना गर्म शरीर रखा ताकि वो जम न जाए। सुबह जब बच्चे की माँ उठी, दरवाज़ा खोला तो देखा बिल्ली बच्चे को बचा रही थी और खुद बर्फ में ठंडी हो चुकी थी। उस दिन के बाद वो बिल्ली उस घर का हिस्सा बन गई और बच्चा हर दिन उसे असली परी कहकर पुकारता था।